কঠিন এবং তরল বর্জ্য ব্যবস্থাপনার উপর একদিনের এক বিশেষ কর্মশালা অনুষ্ঠিত হল শনিবার আরবান ডেভেলপমেন্ট ডিপার্টমেন্ট এবং পাবলিক ওয়ার্কার্স ডিপার্টমেন্টের যৌথ উদ্যোগে এই কর্মশালার আয়োজন করা হয় রাজধানীর একটি হোটেলে আয়োজিত এই অনুষ্ঠানে প্রধান অতিথি হিসেবে উপস্থিত ছিলেন রাজ্যের মুখ্য সচিব জে কে সিনহা এছাড়া উপস্থিত ছিলেন সচিব অভিষেক সিং রাজ্যের সোনার মি দীপা কর্মকার সহ অন্যান্য আধিকারিকরা কর্মশালায় বক্তব্য রাখতে গিয়ে গ্রামীণ স্বচ্ছতা রক্ষায় রাজ্য সরকারের গৃহীত উদ্যোগগুলি কথা তুলে ধরেন মুখ্য সচিব জে কে সিনহা তিনি জানান রাজ্যের গ্রামীণ স্বচ্ছতা রক্ষার উদ্যোগগুলিকে স্বাগত জানিয়েছে ন্যাশনাল গ্রিন ট্রাইব্যুনাল তিনি আরও জানান শহর এবং গ্রামীণ এলাকায় স্বচ্ছতা রক্ষায় গুরুত্ব সহকারে কাজ করে চলেছে রাজ্য সরকার এবং এর জন্য সংশ্লিষ্ট সকল আধিকারিকদের অভিনন্দন জানান মুখ্য সচিব জে কে और ये जो वर्कशॉप हो रहा है इसमें जो टेक्निकल सेशंस होंगे उसमें और भी आपको स्पष्टता मिलेगी निश्चित रूप से हम लोग एक सिस्टमेटिक तरीके से अपना काम करेंगे और उस मुकाम तक पहुंचेंगे, जब जितेंद्र श्रीवास्तव साहब यहाँ आएंगे और आप लोगों में से कई लोगों को पुरस्कृत करें ये मुझे पूरा विश्वास है मैं ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा क्योंकि टेक्निकल सेशंस ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं आप लोगों ने बहुत सारे ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ असंभव को संभव किया अभी क्लीन ऑफिस ग्रीन ऑफिस की चर्चा हो रही थी क्लीन ऑफिस ग्रीन ऑफिस की जब भी चर्चा होती है तो मुझे आप लोगों के द्वारा ई ऑफिस में किया गया काम याद आ जाता है आज मेरे चैम्बर में कोई भी फाइल नहीं थी जितेंद्र श्रीवास्तव साहब का आए थे उन्होंने देखा है कोई फाइल नहीं किसी भी मंत्री महोदय के कमरे में पहुंच जाइए कोई फाइल नहीं राज्य सरकार के किसी भी कार्यालय में पहुंच जाइए कोई भी फाइल नहीं है अभी मैं सभी जिला में विजिट किया था मुझे कार्यालय जाने का मौका तो नहीं मिला लेकिन जो मुझे फीडबैक दिया गया उसमें मुझे नहीं लगता है कि आप लोगों के ऑफिस में भी कहीं कोई कागज हो यह जरूर है कि जिन लाखों फाइलों को आपने डिजिटाइज किया है अब उन फाइलों को कहीं सजो कर नहीं रखें जो भी सरकारी प्रक्रिया है उस प्रक्रिया को अपनाते हुए उसे डिस्पोज कर दें अपने आप आपका ऑफिस तो क्लीन ऑफिस ग्रीन ऑफिस हो जाएगा ब्यो रिपोर्ट न्यूज डेली भारत